हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए एक बहुत ही शानदार नुस्खा। जी हाँ, और ये मुजर्रब नुस्खा है और ये उन लोगों के लिए है कि जिनको दमे की शिकायत रहती है। जी हाँ दोस्तों, दमे की शिकायत वाले मरीज़ इस नुस्खे को अपना लें। 5 दिन के अंदर, कितने भी पुराना हो, कितने भी दिनों से हो, वो ख़त्म हो जाएगा। सांस, चूँकि ऐसे लोगों को सांस की बीमारी रहती है, ज़्यादा बोल नहीं सकते, ज़्यादा चल नहीं सकते, तो उन लोगों के लिए बहुत ही शानदार इलाज है, बहुत ही शानदार नुस्खा है। और ये देसी आपके घर का नुस्खा है, फ्री का नुस्खा है। जी हाँ दोस्तों, और बहुत ही कारगर है, बहुत ही सिद्ध है, बहुत शानदार है। आप इसको बनाएं। करना क्या है, इसमें 1 या 2 प्याज लेनी है और उनको आग में भूनना है। और जब उसका प्याज का बाहरी छिलका जलकर काला हो जाए, जी हाँ, जब काला हो जाए जलकर, तो उसको निकाल लेना है। उस काले छिलके को उतार के फेंक देना है और उस पूरी प्याज को बारीक पीस लेना है। खूब बारीक पीस कर उसमें बराबर का शहद मिला देना है। जी हाँ, उसको शहद में मिक्स करना है और इस 1 चम्मच सुबह शाम खाली पेट मरीज़ को खिलाना है। इससे क्या होगा कि ये जो सर की आवाज़ें आती हैं वो ख़त्म होंगी। खांसी में भी बहुत मुफीद है और ये सांस के रोग के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। सांस को बिल्कुल एकदम अपनी जगह पे लेके आएगा, बहुत जल्द इस फ़ायदा पहुंचाएगा। आप हज़रात इस पर अमल करें और जो भी बीमार हैं इस तरीके के दमे के, चाहे बूढ़े हों, जवान हो, औरत हो, मर्द हो, कोई भी हो, उसको ये नुस्खा बताएं और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि वीडियोस आप तक बहुत जल्द से जल्द पहुंच सकें। धन्यवाद।